ये है मी 11 लाइट। इस वीडियो के अंदर हम इसका बीट टेस्ट, वोकल टेस्ट, साउंड रिकॉर्डिंग, हिंदी सॉन्ग, लाउडनेस सब कुछ टेस्ट करने वाले हैं। और ये पे स्टीरियो स्पीकर दिया है, यानी कि दोनों तरफ से आपको बैलेंस क्वालिटी का साउंड सुनने को मिल जाएगा। तो देखते हैं इसका एक्चुअल साउंड क्वालिटी कैसा है। तो भाई इसका लाउडनेस कैसा है, 10, 50 एंड 100% वॉल्यूम पे सुन के देखते हैं इसका लाउडनेस कैसा मिलता है। तो फर्स्ट वॉल्यूम 10%, बहुत ही ज्यादा लो, 50%, अभी 100%, मैक्सिमम लाउडनेस 76 तक रीच किया। 10% पे वॉल्यूम बहुत ही ज्यादा लो था, मीडियम पे ठीक ठाक साउंड हमें सुनने को मिल गया। बट स्टूडियो साउंड एक्सपीरियंस ये पे बैलेंस क्वालिटी है, 50% इस साइड पे, 50% इस साइड पे। बहुत ही अच्छा खासा बैलेंस क्वालिटी का साउंड हमें दोनों तरफ से ही सुनने को मिलता है। और 100% वॉल्यूम पे बहुत ज्यादा तो नहीं है, बट ठीक ठाक साउंड का लाउडनेस हमें सुनने को मिल जाता है। 76 ये पे मैक्सिमम डेसिबल तक रीच किया। नेक्स्ट यूट्यूब पे अगर आप कोई वीडियो देख रहे हो तो उस टाइम कैसा हमें ऑडियो क्वालिटी सुनने को मिलेगा, ये पे देख लेते हैं। बाय डिफॉल्ट आपको स्टेबलाइजेशन ऑन देखने को मिलता है और ऐसे ही आपको काम चलाना पड़ेगा। सो ये है पोको M3 Pro और इस वीडियो के अंदर हम इसका फुल कैमरा टेस्ट करने वाले हैं। 48 MP का ट्रिपल कैमरा इसके अंदर दिया है, 48 MP में 2 MP मैक्रो, 2 MP डेप्थ सेंसर, कोई अल्ट्रा वाइड इसके अंदर नहीं दिया है। एंड फ्रंट पे दिया है 8 MP का कैमरा। वोकल क्वालिटी बहुत ही ज्यादा ऑसम है, बहुत ही ज्यादा क्लियर क्रिस्टल वोकल हमें सुनने को मिल जाता है। एंड दोनों तरफ से जो स्पीकर ये पे दिया है उसकी वजह से एक अलग लेवल का एक्सपीरियंस हमें सुनने को मिलता है। तो नॉर्मल यूट्यूब वीडियो के अंदर बहुत ही ज्यादा क्लियर क्रिस्टल वोकल क्वालिटी मुझे सुनने को मिल गया। लाउडनेस स्लाइटली मुझे लो लगा, बट कंट्रोल एनवायरनमेंट में अगर आप सुन रहे हो, अपने घर के अंदर, रूम के अंदर सुन रहे हो, तो कोई प्रॉब्लम ये पे नहीं आएगा। नेक्स्ट इसके अंदर कोई ऑडियो अगर आप रिकॉर्ड करते हैं, उसका एक्चुअल क्वालिटी हमें कैसे सुनने को मिलेगा। ये पे जो सेटिंग्स मिलता है, इसके अंदर क्या कुछ सेटिंग्स ये पे दिया है, आप देख सकते हैं। रिकॉर्डिंग फॉर्मेट को ये पे आप WAV तक मैक्सिमम कर सकते हैं। एंड रिकॉर्डिंग क्वालिटी स्टैंडर्ड ये पे बाय डिफॉल्ट है। तो अभी एक साउंड रिकॉर्ड कर लेते हैं। तो ये जो साउंड ये पे आप सुन सकते हैं, ये मी 11 लाइट के इंटरनल माइक से मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो आप समझ सकते हैं कैसा साउंड क्वालिटी ये रिकॉर्ड करता है। एंड किसी और स्मार्टफोन के साथ इसका अगर आप साउंड कंपैरिजन देखना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके जरूर बताना। इस वीडियो टोटल लाइक है 640 लाइक, तो जल्दी से लाइक एम को पूरा कर दो। अभी इसको सुन लेते हैं, वॉल्यूम हाई। तो ये जो साउंड ये पे आप सुन सकते हैं, ये मी 11 लाइट के इंटरनल माइक से मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो आप समझ सकते हैं कैसे साउंड क्वालिटी ये रिकॉर्ड करता है। एंड किसी और स्मार्टफोन के साथ इसका अगर आप साउंड कंपैरिजन देखना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके जरूर बताना। इस वीडियो टोटल लाइक है 640 लाइक, तो जल्दी से लाइक एम को पूरा कर दो। रिकॉर्डिंग क्वालिटी बहुत ही ज्यादा ऑसम है, क्लियर क्रिस्टल साउंड ये पे रिकॉर्ड करता है। जैसा हमें नॉर्मल ऑडियो सुनने को मिल गया था यूट्यूब के अंदर, वैसे ही यहाँ पे साउंड क्वालिटी भी रिकॉर्ड करते हैं। इसके अंदर जो माइक यहाँ पे दिया है उससे बहुत ही बड़ी तरीके क्लियर क्रिस्टल साउंड ये पे रिकॉर्ड करता है। तो कोई गाना वगैरह अगर आप रिकॉर्ड करना चाहते हैं या क्रिएटर पर्पस के लिए कोई भी ऑडियो अगर आप रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो ऑब्वियसली इससे आप कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा खासा ऑडियो, एक क्वालिटी ऑडियो हमें सुनने को मिल जाता है। अगला इसके अंदर कोई बॉलीवुड सॉन्ग या कोई रीजनल म्यूजिक सुनते हो तो कैसा आउटपुट मिलेगा, देख लेते हैं। किसी शायर की गजल, हाँ नमी बन गए तुम मेरे आसमां, मिलने है मुझसे आई, फिर जाने क्यों तन्हाई। फाइनली इसका साउंड बहुत ही बढ़िया है, लाउडनेस बहुत ही अच्छी तरीके से हमें देखने को मिलता है ये बॉलीवुड सॉन्ग के अंदर। बाकी ओवरऑल साउंड क्वालिटी, बैलेंस, एक्सपीरियंस के साथ ओवरऑल बहुत ही ज्यादा धांसू आउटपुट यहाँ पे निकल के आता है। एक कॉन्स की बात करूँ तो लाउडनेस स्लाइटली कम है, बट दोनों तरफ से जो स्टूडियो एक्सपीरियंस मिलता है वो आपको ये कमियां मिटा देगा। फाइनली रेटिंग्स मैं इसको देना चाहूंगा 4.5 आउट ऑफ 5।